अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, अगर आपके पास सुजुकी गाड़ी है, ये कैरी है और रियल व्हील से आवाज़ आ रही है तो आपने सबसे पहले चीज़ें चेक करनी है। चेक करें आवाज़ किस तरह की आ रही है, रगड़ की आवाज़ आ रही है, गूंज की आवाज़ आ रही है या टिक टिक की आवाज़ आ रही है, तो किस तरह की आवाज़ आ रही है। तो इसके टायर से पिछले व्हील से आवाज़ आ रही थी और व्हील जाम हो रहा था, तो हमने इसको खोला है और चेक कर रहे हैं। तो हमें जो समझ लगी अभी तक जो मसला आया इसमें, वो एक तो इसका जो ब्रेक पिस्टन है वो जाम है, जिस वजह से व्हील जाम हो रहा है। ठीक है, ब्रेक पिस्टन दब नहीं रहा, जो दबता है तो वापस नहीं जाता, जिस वजह से व्हील जाम हो रहा है। ब्रेक लेदर से कमज़ोर हैं और वो ज़रा एडजस्ट कर लेंगे, गुजारा करेंगे। दूसरा इसका जो ड्रम है, ड्रम भी इसका तकरीबन एंड हो चुका है, ख़त्म हो चुका है, लेकिन फ़िलहाल इसको गुजारा चलाएँगे, इसको रेगमाल लगा कर फिट करेंगे ताकि ख़राब ना हो। अगर आपकी गाड़ी में भी मसला आ रहा है, पीछे से आवाज़ आ रही है, तो आपने क्या करना है, आपने टायर खोल के चेक करनी है इसके ब्रेक लेदर ख़त्म तो नहीं हो गया, या कोई चीज़ बीच में आ तो नहीं गई, या व्हील एडजस्टिंग आपने ज़्यादा टाइट तो नहीं कर दी। ठीक है, इसके साथ आपने चेक करना है इसका ब्रेक पिस्टन इसका ख़राब तो नहीं है। अगर ब्रेक पिस्टन इसका ख़राब है तो वो चेंज करें या खोल के उसको रवा करें या फ्री करें। ठीक है, इसी तरीके से इसका जो एक्सल है, एक्सल का बैरिंग चेक कर लें, एक्सल का बैरिंग जाम तो नहीं है या बैरिंग टूट तो नहीं गया। बैरिंग होता है अक्सर क्या होता है कि ये ख़राब हो जाता है और सीज हो जाता है। सुजुकी लोडिंग गाड़ियों के लिए आपने 8 महीने बाद, 3 महीने बाद, 4 महीने बाद आप इसकी लाजमी एक्सल बैरिंग चेक करें बस। तो अभी हम इसका चेक करते हैं बैरिंग ऊपर से जाएंगे और देख सकते हैं तो बैरिंग इसका बिल्कुल टूट चुका है। तो एक तो उसका हम ब्रेक पिस्टन रिप्लेस करेंगे, दूसरा व्हील बैरिंग ये पिछला रिप्लेस करेंगे। बैरिंग रोड पे रगड़ की आवाज़ आ रही थी इसकी वजह से, और जो ब्रेक व्हील जाम हो रहा था वही पिस्टन की वजह से। ठीक है, लेदर इसके आते हैं, चलेंगे, गुजारा करेंगे, क्योंकि काफ़ी बजट आउट हो जाएगा बनेगा। और इसके साथ अगर ये मसला ना हो, ये चीज़ें ठीक हो, तो फिर आप इसका शाफट चेक कर लें। शाफट कहीं से क्रॉस टूट तो नहीं गया, शाफट क्रॉस टूट जाए तब भी आवाज़ आती है। रियर हिस्सा डिफरेंशियल आप चेक कर लेंगे, उसके अंदर ऑयल है कि नहीं, या वो तो गूंज नहीं मार रहा, अगर हिस्सा ख़राब हो जाए तब भी गूंज जाती है। ठीक है, तो ये चीज़ें आप चेक करें। सबसे पहले हमें चेक करना है व्हील जाम तो नहीं है। अगर व्हील जाम नहीं है या जाम है तो खोल के चेक करें लेदर ठीक है कि नहीं। लेदर ठीक है तो ब्रेक पिस्टन चेक करें। ब्रेक पिस्टन अगर जाम है तो खोल के रवा करें या रिप्लेस करें। और लाजमी बैरिंग चेक करें, बैरिंग अगर ख़राब हो तो बैरिंग भी साथ रिप्लेस करें। ठीक है, शाफट आप यहीं से चेक कर सकते हैं, शाफट की क्रॉस देख लें और डिफरेंशियल का ऑयल चेक कर लें। ये चीज़ें आपने चेक करनी है अगर आपके पिछले रियर और व्हील से आवाज़ आ रही है।